हाय दोस्तों, नमस्कार। मैं आपके लिए लेकर आया हूँ फिर से मिनी ट्रैक्टर ट्रॉली ट्रक। एक और ट्रक, फिर से ट्रैक्टर ट्रॉली, फिर हमारा है ट्रैक्टर, और फिर आ चुका है हमारा एक और ट्रक। और इसके बाद में आ चुकी है हमारी मिनी जेसीबी, फिर आ चुका हमारा मिनी डंपर, 2 डंपर है, मिनी जीप, मिनी टेम्पो है। और ये देखिए दोस्तों, मैं आपको पूरे को दिखाता हूँ। काफ़ी शानदार नज़ारे के साथ में। ये देखिए दोस्तों, काफ़ी खिलौने हैं हमारे पास में। और जेसीबी चल चुकी है हमारी मिट्टी भरने के लिए, और मिट्टी भर के दोस्तों एक जगह से दूसरी जगह खाली करके बताएंगे हम किस प्रकार भरते और खाली करते। देखना दोस्तों एक साथ में। ये देखिए जेसीबी पहुंच चुकी है खदान में। ये देखिए काफ़ी औंडे में उतरेगी अभी जेसीबी हमारी। और ये देखिए काफ़ी औंडे में उतर चुकी है हमारी जेसीबी। और ये देखिए माटी भर रही है जेसीबी। और अब आएगा दोस्तों ट्रक में भरेंगे इस मिट्टी को। और ये देखिए दोस्तों, हमारा ट्रक जा रहा है दोस्तों मिट्टी भरने के लिए जेसीबी के पास में। और जेसीबी के द्वारा हम आपको मिट्टी भर के दिखाएंगे। और ये देखिए औंधा हो चुका हमारा ट्रक। ये देखिए दोस्तों घुमाकर निकलता हुआ। ये देखिए काफ़ी कठिनाइयों का सामना करते हुए दोस्तों नीचे जा रहा है ये ट्रक। और काफ़ी शानदार नज़ारे के साथ में दोस्तों हम आपको काफ़ी खूबसूरत नज़ारे दिखाते रहेंगे। और ये देखिए दोस्तों, हमारा ट्रक लग चुका है साइड में, और इसको घुमाते हैं। ये देखिए दोस्तों, इसको घुमा रहे हैं। और दोस्तों इसको घुमाने के बाद में दोस्तों मैं आपको इसमें मिट्टी भर के दिखाऊंगा जेसीबी के द्वारा। देखना दोस्तों मिट्टी कैसे पड़ती है दोस्तों जेसीबी के द्वारा। और ये देखिए दोस्तों, आ चुका है जेसीबी के पास में सीधा होकर दोस्तों, उधर घुमा कर लेकर आए थे। और जेसीबी से मिट्टी भर रही है इस ट्रक में। ये देखिए, ये रही दोस्तों हमारी मिनी जेसीबी। और ये देखिए दोस्तों, सांचे द्वारा, बकेट द्वारा उसको ट्रक को फुल भर के लेके जाएंगे दोस्तों। काफ़ी फुल लबालब करके भर के लेकर जाएंगे। और देखना दोस्तों आप ट्रक कितना लोड पर चलेगा। और काफ़ी कठिनाई वाले रास्ते से होकर चलेंगे हम इसको खाली करने के लिए। और ये देखिए दोस्तों, फिर से एक और बकेट भर लिया हमने। और ये देखिए दोस्तों, इसको भी खाली करते हैं हम इस ट्रक में। ये देखिए दोस्तों, जेसीबी के माध्यम से हम ट्रक को भर रहे हैं, फुल भरेंगे। और ये देखिए दोस्तों, एक और बकेट भर रहे हैं हम। ये देखिए दोस्तों, भर चुके हैं हम एक और बकेट। ये देखिए फुल भर चुकी है हमारी बकेट। और इसको हम खाली करेंगे इस ट्रक में। ये देखिए ट्रक खाली कर दिया। ट्रक में पीछे को ज़्यादा माल लोड होने के कारण जिसमें ज़्यादा भर चुका है, इसको जेसीबी के द्वारा सीधे करते हैं ट्रक को। और ये देखिए दोस्तों, खड़ा हो चुका है ट्रक हमारा। फिर से प्रयास करते हैं और अब ट्रक को चालू करते हैं, स्टार्ट करते हैं ट्रक को भी। ट्रक को अपनी स्पीड बढ़ाएगा, जेसीबी उसमें पीछे से धक्का मारेगी। फिलहाल में एक और बकेट भर लेते हैं। और ये देखिए दोस्तों, एक और बकेट भर रहे हैं हम। और ये खाली कर चुके हैं हम एक और बकेट को। और फिर से एक और बकेट भर रहे हैं। काफ़ी फुल भर के ले चलेंगे हम इस ट्रक को, काफ़ी शानदार नज़ारे के साथ में। देखना दोस्तों आप, काफ़ी खूबसूरत नज़ारा हम देखेंगे दोस्तों हम आपको।